भरतपुर गोल्डन में अपने जो जूनियर का रेलवे फाटक है ना, जस्ट उसके पास। हाँ कहाँ से माल उठाऊं? चलिए ठीक है, उससे मतलब नहीं है, माल निकल जा रहा है। अरे वो तो महीने निकलेगा सर, उसका छोड़ दीजिए आप। माल तो बहुत जादू निकलता है उसमें। हाँ क्या है बढ़िया है, आपका फर्स्ट माल है। माल तो क्वालिटी वाला है। जाने के बाद और बारीक होता है। ये देखो ना, ये देखो, अभी हमें पीछे तो आ रहा है कि 10 किलोमीटर